अनाया, ये तो खराब हो गया बेटा। मम्मा बहुत दर्द हो रहा है। चलो बेटा डॉक्टर को दिखा के आते हैं। अनाया, ज्यादा चॉकलेट खाती हो क्या जो दांत खराब हो गए? नहीं डॉक्टर अंकल, मैं तो नहीं खाती। अच्छा, रात को ब्रश करके सोती हो? नहीं करती। तो बेटा रात को ब्रश करके सोया करो। ठीक है, जल्दी